देखो देखो आज मैंने क्या मंगवाया फाइनली। हाय माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप एवरीथिंग इज़ गुड। मैं भी अच्छी हूँ। तो मैंने मंगवाया है अमेज़ॉन से ये बहुत ही ज़्यादा वायरल हुई चीज़, जो कि आपने हर जगह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख ही ली होगी और मुझे भी काफ़ी टाइम से चाहिए थी, तो इसलिए मैंने मंगवा दी। और अब मैंने सोचा है कि 2025 में सेव करना स्टार्ट करती हूँ। वैसे तो सेविंग मुझसे होती नहीं, बट स्टिल मैंने सोचा, तो इसलिए मैंने मंगवा लिया और मुझे बहुत ही अच्छे प्राइस में भी रिसीव हो गया था। आई थिंक मतलब 600 समथिंग का मुझे रिसीव हुआ है अमेज़ॉन से। और ये मैं 2025 की पहली सेविंग करती हुई अपनी। और यहाँ पर हमें इसके साथ एक पेन मिल जाता है, जिससे हम कट कर सकते हैं कि हमने इतना अमाउंट इसमें डाल दिया, ताकि हमें याद रहे कि कितना सेव हो रहा है कितना नहीं। और इसका टोटल सेविंग है 1 लाख। सोचो कभी मेरे 1 लाख हो गए तो मैं तो खुशी से मर जाऊंगी। तो इसलिए मैंने सोचा कि मंगवाते हैं इसे और सेव करते हैं। आपको अगर लिंक चाहिए होगा तो मैं दे दूंगी। बाकी अच्छी चीज़ है और हमें नीचे से खोल भी सकते हैं अगर इन केस हमें बीच में पैसे निकालने पड़े, ज़रूरत पड़े। तो इट्स अ गुड डील, गो फॉर इट। बाय बाय। अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर देना।